कर भी कही कि वो लोगों को अपने साथ पहाड़ों पर उठा कर ले गए हैं। अब ये 48 आवर्स जो है, इसमें से अगर 20 आवर्स खत्म हो चुके हैं और सिर्फ 20 या 24 घंटे रह गए यानी एक दिन, तो क्या इस एक दिन के अंदर उनका जो अल्टीमेटम उनकी तरफ से दिया गया है और जो उनकी डिमांड्स हैं वो मान ली जाएंगी या नहीं, ये हमें अगले चंद घंटों में पता चल जाएगा। लेकिन मैं इस वक्त आपके सामने इनसाइड स्टोरी रखूंगी। मैं आपके सामने जो पैसेंजर्स उस ट्रेन के अंदर मौजूद थे उन्होंने क्या बताया है, ये हमला कैसे हुआ है और वहां पर कितने घंटों तक गोलियां चलती रही हैं, ये सब आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले आपको ये बता दें कि जो सिक्योरिटी ऑपरेशन है, सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन वो जारी है, कंटिन्यू है अभी तक। अगर कोई आपको ये बता रहा है कि सब ठीक हो गया है और सब लोगों को रिहा करवा लिया गया है या तमाम दहशतगर्दों को या सेपरेटिस्ट को या बलूचिस्तान लिबरेशन के जितने भी लोग थे उन सबको मार दिया गया है, तो ऐसा नहीं है। इसमें आपको कॉन्फ्लिक्ट नजर आएगा, कहीं पर कोई खबर कहीं पर कोई खबर। लेकिन अभी तक जितने भी इंटरनेशनल मीडिया या जो रॉयटर्स तक में जो ऑथेंटिक खबरें जिसको माना जाता है वो जो खबरें आ रही हैं उसके अंदर ये है कि कोई 16 या 20 के करीब जो है वो बीएलए के जो मिलिटेंट्स थे उनको मारा गया, और जो लोग थे यानी जो सिक्योरिटी के ऑफिशियल्स थे, जो कि सिक्योरिटी एहलकार थे, उनमें से भी 20 से ज्यादा लोगों को उनकी तरफ से तो कहा जा रहा है कि 20 30 40 भी कहीं पर आ रहा है कि बीएलए का ये कहना है कि इतने लोगों को हमने मार दिया है। अच्छा, अब इसके अंदर जो अख्तर मेंगल हैं उनकी मैं देख रही थी, उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए हैं, कुछ सोशल मीडिया पे लिखा है जो बड़ा अहम है। देखें, इस वक्त ये जो मामला है ना, ये जो है ये सर्वाइवल का है किस्सा। अब ये सर्वाइवल की सिचुएशन बन चुकी है और इसमें बहुत अरसे से हम ये बात कर रहे हैं। हम बलूचिस्तान पर प्रोग्राम भी करते रहे हैं और उसके ऊपर हम एक्सपर्ट से भी ओपिनियंस लेते रहे हैं। उसमें क्या है कि कहा जाता रहा है कि बलूचिस्तान की सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब होती चली जा रही है। कई बार बहुत लोगों ने कहा कि वहां पर हालात हाथ से निकल रहे हैं। तो अख्तर मेंगल साहब ने जो फरमाया वो मैं आपके सामने रखती हूँ। लेकिन इसी के अंदर एक और चीज भी सामने आ रही है और वो ये है कि जो बीएलए के लोग हैं, जिसमें कि ब्रिगेडियर जो ब्रिगेडियर कह रही सॉरी जो मजीद ब्रिगेड के लोग भी उसके अंदर शामिल हैं। और उसके अंदर सिर्फ एक तंजीम नहीं है बीएलए की, बल्कि कई एक ग्रुप्स हैं जिनके लोग इस ये जो हमला हुआ है और जो हाईजैक किया गया है जाफर एक्सप्रेस को, उसमें 2-3 ग्रुप्स हैं उनके जो शामिल हैं। तो उसमें अब तो देखिए कि क्या होता है। लेकिन आ, जो अख्तर मेंगल साहब फरमा रहे हैं वो बड़ा अहम है। देखिए, ये ना ये वो बात है जो हम काफी अरसे से काफी लोग कह रहे थे। उन्होंने ये लिखा है कि बलूचिस्तान का कोई ऐसा इलाका बाकी नहीं जहां हुकूमत ये दावा कर सके कि उसका कंट्रोल है। वो ये जंग हार चुके हैं, ये कहानी खत्म हो चुकी है। हमने खबरदार किया था, हमसे पहले वालों ने भी खबरदार किया था, मगर इन बातों को संजीदा लेने के बजाय लोगों का मजाक उड़ाया गया, बल्कि लूटमार और कत्लेआम का बाजार गर्म किया गया। हर एक हुकूमत ने बलोच नस्लकुशी में अपना अपना हिस्सा बराबर कर डाला और ये वो वाहिद मसला था जिस पर तमाम इदारे और तमाम तर हुकूमतें एक पेज पर रही हैं और अपनी गलतियां तस्लीम करने के बजाय हमेशा की तरह इल्जाम किसी और पर लगाना इनका वतीरा रहा है। आज इस मौके को इस्तेमाल करते हुए इन सबको मैं मुखातिब करना चाहता हूं और कह रहा हूं कि हुकूमत, सियासी पार्टियां, जुडिशरी स्टैब्लिशमेंट, जिन्होंने ये यहाँ पर जो कुछ भी किया है बलूचिस्तान में उसको इस नहज पर पहुंचाया है, मगर इस बार अब ये हमारे इख्तियार में है और ना ही आपके इख्तियार में। अब देखिए, ठीक है, अगर हम ये कहें कि चलें आप जो है वो अख्तर मेंगल साहब की बात करिए, वो तो ऐसी बातें करते रहते हैं, लेकिन मसला पता क्या है, ये सिर्फ एक बात नहीं की गई, ये सिर्फ वो नहीं कर रहे, ये बहुत अरसे से बात ये की जा रही है कि हाथ से निकल रहा है। मौलाना फजलुर रहमान जैसा बंदा, अगर हम अख्तर मेंगल को नहीं मान रहे तो मौलाना फजलुर रहमान ने अभी कुछ दिन पहले क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि मैं आपको बता रहा हूं कि वहां के किसी एक चप्पे चप्पे पर उनका कंट्रोल है, किसी एक हिस्से पर भी आपका कंट्रोल नहीं है, आपके हाथ से निकल चुका है। मौलाना फजलुर रहमान ने ही कहा, हमें कहां से पता चलेगा? इसी तरीके से पता चलेगा ना, हम तो वहां पर मौजूद नहीं है। तो ये हालात हो चुके हैं जो इस वक्त हम आपके सामने ला रहे हैं। अब जो बोलान न्यूज है उसके ऊपर जो है कि जो बीएलए है उसका जो अल्टीमेटम है वो मैं आपको बता देती हूँ। उन्होंने जो लिखा है वहां पर, आपको पता है कि बीएलए का जो काम करने का तरीका है वो क्या है कि वो जब भी कोई हमला करते हैं या कहीं पर कोई भी कार्रवाई होती है उनकी, खुदकुश हमला हो या कहीं पर भी, उससे पहले वो दो कुछ ऐसे मीडिया आउटलेट्स हैं जहां पर उनका आ जाता है। अच्छा, और कुछ ऐसे मीडिया आउटलेट्स हैं जिससे वो राब्ता भी रखते हैं, तो वो भी उनको उनकी जो भी कही हुई बात है वो आगे
पहुंचा देते हैं। अच्छा, इसमें बोलान न्यूज जो पे है, ब्रेकिंग, वी आर स्टैंडिंग बाय आवर प्रॉमिस एंड पाकिस्तान हैज ओनली 40 आवर्स, 48 नहीं 40 आवर्स, सॉरी, ये 48 के बाद 40 आवर्स कह दिया उन्होंने, 48 अब मैं काट के उसको 40 लिखूंगी। उन्होंने कहा है पाकिस्तान हैज ओनली 40 आवर्स लेफ्ट टू मीट द अल्टीमेटम इफ आवर डिमांड्स आर नॉट एक्नॉलेज्ड विद इन दिस टाइम एंड द स्टेट्स ऑपरेसिव एक्शंस कंटिन्यू, 5 होस्टेजेस विल बी किल्ड फॉर एवरी आवर दैट पासेस आफ्टर द डेडलाइन, सेड बीएलए। ये मैं वो बता रही हूँ जो लिखा हुआ है, ये है सही है गलत है वो जो भी है वो हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। तो देखिए ये जो 20 घंटे अब रह गए, अगर तो उन्होंने 20, अब तो 40 आवर्स कह रहे हैं, तो अब तो 20 घंटे ही रह गए, 24 घंटे से भी कम। तो उन्होंने कहा है कि हर 1 घंटे के बाद जो है गुजरेगा तो हम 5 लोगों को मारना शुरू कर देंगे। और कहा जा रहा है कि 200 के करीब उनके पास लोग हैं, उनको कैसे छुड़वाएंगे आपको बात करना पड़ेगी, पता नहीं, अब बहरहाल टॉक करनी पड़ेगी या एक और ऑपरेशन होगा वो तो पता चलेगा। अच्छा, फिर पहले जो है वो उन्होंने, हाँ पहले उन्होंने ये 48 आवर्स कहा, और प्रिजनर एक्सचेंज विद पाकिस्तान, बीएलएफ फाइटर्स आर रिपोर्टेडली होल्डिंग 240 पाकिस्तानी पर्सनल हॉस्टेज। अच्छा, इसके अंदर उनकी डिमांड्स क्या हैं? बीएलए के जो हैं लोग, उनकी डिमांड ये है कि एक तो उनके कैदियों को छोड़ा जाए और प्रिजनर्स को रिहा किया जाए, उनकी डिमांड्स जो और कुछ है वो मानी जाए, और जिन लोगों को वो चाहते हैं उनको उनके हवाले किया जाए वगैरह वगैरह, इस तरह की। जैसे कि ऐसा कोई भी हमला होता है तो जो मिलिटेंट्स की तरफ से या जो हमलावर होती है उनकी तरफ से जो डिमांड्स होती हैं उसमें सबसे बड़ी यही डिमांड होती है, आपको पता है। तो ये है सिचुएशन। अब मैं आती हूँ उस तरफ, अब आपको अंदर की कहानी बताते हैं, हुआ क्या, इनसाइड स्टोरी जरा सुनिएगा कि ये कैसे हुआ है, क्योंकि जो पैसेंजर्स आप पहुंचे हैं, सबसे बड़ी ये बात कि बहुत अच्छी बात है कि ये जो ऑपरेशन हुआ उसमें 200 के करीब या 100, जितने भी, अगर 100 लोगों भी को भी रिहा करवाया गया तो बहुत बड़ी बात है कि उनको रिहा करवा लिया गया इस सिचुएशन में, वरना इतना भी होना मुश्किल होता है। 100-200 करीब लोगों को रिहा करवाया गया, वो वापस पहुंच गए। अच्छा, ऐसा भी हुआ कि बीएलए ने खुद भी काफी लोगों को उस वक्त छोड़ा है, क्योंकि वो ये चाह रहे थे, या उनकी जो वहां पर मोटिव था वो ये था कि इसमें जो सिक्योरिटी के ऑफिशियल्स हैं, सिक्योरिटी ऑफिशियल्स, आर्मी मैन, जो पाकिस्तान के आर्मी मैन या कोई भी ऐसी सिक्योरिटी ऑफिसर्स हैं, उनकी जो फैमिलीज हैं या वो लोग हैं, उनको पकड़ लिया जाए, उनको रखा जाए और बाकियों को छोड़ दिया जाए। कुछ इस तरह का भी मैं आपको जब बताऊंगी, जो लोग बता रहे हैं, तो आपको इससे अंदाजा होगा। इसके अंदर एक और चीज है कि उन्होंने सैटेलाइट फोन्स इस्तेमाल किए हैं और कोई जदीद असलहा इस्तेमाल किया है। कह रहे हैं कि जी बड़े ही कोई इनोवेटिव वेपन्स या इस तरह के जदीद असलहा इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि कोई 2 घंटे तक तो वहां पर फायरिंग जारी रही है, गोलियां चलती रही हैं, और बड़ी तादाद में उनके पास असलहा था। और आपको ये बताएं कि 10 नहीं, 20 नहीं, बल्कि कहा जा रहा है कि 100, 200, 200 के करीब बीएलए के वो हमलावर थे। जो ट्रेन को हाईजैक करना कोई इतना आसान नहीं होता। तो ये जो जाफर एक्सप्रेस है वैसे तो बड़ी रेंग रेंग के चलती है, बड़ी आहिस्ता आहिस्ता चलती है ये।